Hello friends, today I'm going to show you how to find a factorial of a number using JavaScript as a programming language. In other words, I'm going to show you how to find a factorial of a number using a JavaScript program. Through the use of a JavaScript program, I'm going to show you how to print or how to find a factorial of a number. Before moving on, first, I would like to say about what is factorial. Factorial of a number is nothing but this thing. Like 1 factorial is equal to 1 into 1 equal to 1. 2 factorial is 2 into 1 equal to 2. 3 factorial is 3 into 2 into 1, 6. 4 factorial is equal to 4 into 3 into 2 into 1, 24. 5 factorial similarly is 5 into 4 into 3 into 2, 1, 1, 20. So basically, it is if your number is like this. Suppose n factorial is equal to n into n minus 1 into n minus 2 into dot dot. Into series will go on into 1 equal to whatever the value is. Like 6 factorial is equal to 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 equal to 720. This is the factorial concept. Now to implement this, we have to use JavaScript as our programming language, which is the motive of this video. Now I'm not going to teach JavaScript. This video is not about how to teach JavaScript or the programming language constructs like loops in it or if-else statements or anything like that. So the basic knowledge that you should have before watching this video is that you should have at least some basic understanding of the JavaScript programming language or any one programming language and its syntax, be it C++, Java, C#, anything. Some programming language constructs like loops, while loop, for loop, do while loop, knowledge about increment operators, decrement operators, how they work, variable declaration in JavaScript, the ES6 style, the modern style, let const. I mean, var is used in ES5, but I'm going to use the ES6 approach using let and const. And how can we print the value that we want to show to the user onto the console using JavaScript console object and its log method. So this knowledge you should have before watching this video, because I'm not teaching you JavaScript. I'm going to teach you how to find a programming, how to find the factorial of a number using JavaScript as a programming language. So I'll move to my editor. I'm using VS Code for this purpose. And I'm going to use this editor. You can use any of your favorite editor like Notepad++ or Sublime Text or Actom or anything. I'm going to use VS Code for this purpose. So to write a JavaScript program, first I'm going to create a file in this folder and name it factorial.js. And I'm going to teach you in both English and Hindi as a language. So kabhi kabhi main Hindi mein samjhaunga, kuch cheeze main English mein aapko samjhaunga. So as you see, the extension of the JavaScript file is .js. These are the comment lines. If I am starting any line with double slash, these are the comment lines, and this will be ignored by the JavaScript interpreter. And this is my first YouTube video, so I'm a little nervous. So I may make mistakes. So please bear with me. Please forgive me. And please do any kind of positive criticism or negative criticism. That will help me to grow as a YouTuber. I'm starting off as casually, but if you help me, then I may become a good YouTuber. Right now I'm starting as casually, and this is one of my first video. I had made two videos. पहले मैंने दो videos और बनाया था C# language के ऊपर,
अभी मैंने जावास्क्रिप्ट पढ़ रहा था, तो मैं सोचा जावास्क्रिप्ट में कुछ वीडियोस बनाऊँ, कुछ ट्यूटोरियल्स बनाऊँ। तो मैंने सोचा कि फैक्टर ऑफ ए प्रोग्राम कैसे, उनका प्रिंट कैसे करवाऊंगा, वो मैं जावास्क्रिप्ट में बताऊंगा। सो आई एम ऑलरेडी फंबलिंग, आई थिंक यू आर अंडरस्टैंडिंग दैट आई एम फंबलिंग अ बिट, सो प्लीज बेयर विथ मी बिकॉज आई एम अ बिगिनर टू दिस यूट्यूबर, एज अ यूट्यूबर। I want to find the factorial of number 5. So I am declaring a variable using let, whose the name of the variable is number, and 5 is assigned to that variable. मुझे ये भी नहीं पता मैं इस वीडियो को एडिट करूंगा कि नहीं करूंगा, बट आई विल ट्राई टू मेक इट इन अ वन गो बिकॉज माय वीडियो एडिटिंग स्किल्स आर आल्सो, आई एम अ न्यूबी एट दैट। तो बेसिकली मैं एक लूप चला रहा हूँ जिसमें मैंने टेम्पररी नंबर को पास किया है। द टेम्पररी नंबर इज होल्डिंग वैल्यू ऑफ 5 बिकॉज आई हैव असाइन दिस इन दिस स्टेटमेंट। और बेसिकली ये जब तक 0 नहीं होगा, क्योंकि वाइल लूप अगर 0 हो जाता है यहाँ पर, तो ये कंट्रोल जो है वो वाइल लूप के बाहर आ जाएगा। तो सबसे पहले क्या होगा ना, ये जो टेम्पररी नंबर है ये 5 है, 5 इस लाइन पे मैं आपको दिखाऊंगा बाद में, डिबगर या फिर कुछ उस टाइप का अगर होगा। वीएस को मैंने कभी डिबगर से रन नहीं किया है, बट आई विल ट्राई टू शो यू यूजिंग डिबगर इफ दैट इज देयर। फॉर नाउ यू कैन जस्ट लर्न दैट कि यहाँ पर मैं फैक्टुअल नंबर रखने वाला हूँ, ये लूप चलाने वाला हूँ, ये लूप से बेसिकली फैक्टुअल फाइंड होगा, और टेम्पररी नंबर जो है ये मैंने डिक्रीमेंट ऑपरेटर से घटा रहा हूँ, और 5, 4, 3 ऐसे घट घट के 0 होगा। जब 0 होगा ये वाइल लूप से बाहर आ जाएगा। नाउ टू प्रिंट, सो यूज कंसोल ऑब्जेक्ट डॉट वन ऑफ दिस मेथड लॉग मेथड। हाँ, और एक अंडर नॉलेज है ईएसएस का, ईएसएस का बैक टिक्स। मैं अभी ये बैक टिक्स ऑपरेटर यूज किया हूँ, ये सिंगल कोट नहीं है, ये बैक टिक्स ऑपरेटर। सिंगल कोट ऐसा है, डबल कोट्स ऐसा है, दिस इज बैक टिक्स, दैट इज ईएसएस सिंटैक्स, ईएसएस फीचर, बैक टिक्स। यूजिंग बैक टिक्स आई एम गोइंग टू प्रिंट अ स्टेटमेंट दैट इज गोइंग टू प्रिंट द फैक्टर ऑफ अ नंबर इफ द प्रोग्राम रन सक्सेसफुली, एग्जीक्यूट सक्सेसफुली। अच्छा, मैंने क्यों टेम्पररी नंबर पे ये असाइन कर रहा हूँ, मैं चाहता तो नंबर को भी इसमें आप भेज सकता था, लेकिन मैं आउटपुट में ये नंबर को यहाँ दिखाने वाला था इसलिए, और क्योंकि ये नंबर मॉडिफाई होता अगर मैं वाइल लूप में इसको एंट्री करवाता, इसलिए मैंने इसको टेम्पररी नंबर पे असाइन किया और उसको मैंने लूप चलाया ताकि वो नंबर घटे और मेरा जो ओरिजिनल नंबर है वो रहे, ताकि मैं उसको आउटपुट में आप लोगों को दिखा सकता हूँ। दिस इज इट, मैं इसको सेव करता हूँ एंड टू रन इट आई एम गोइंग टू यूज द इंटीग्रेटेड टर्मिनल इन वी एस कोड, दैट इज व्हाई आई एम यूजिंग द वी एस कोड एडिटर बिकॉज इट हैज इंटीग्रेटेड टर्मिनल फीचर एंड आई एम गोइंग टू यूज द
Node.js एनवायरमेंट टू आउटपुट। अगर आप HTML और JavaScript को लिंक करके आप इसका आउटपुट निकालना चाहते हैं तो आप ब्राउजर पे देख सकते हैं, ब्राउजर कंसोल पे। लेकिन मैं इसको JavaScript तक रखना चाहता था सीमित, इसलिए मैंने सिर्फ JavaScript प्रोग्राम लिया और इसको मैं Node.js एनवायरमेंट में रन करना चाहता हूँ। Node.js एक बेसिकली एक JavaScript रन टाइम है। इट इज अ रन टाइम एनवायरमेंट फॉर एग्जीक्यूटिंग फॉर इंटरप्रेटिंग JavaScript प्रोग्राम्स। फैक्टर नोड फैक्टोरियल डॉट जेएस दे या फैक्टोरियल दे, दोनों से रन करेगा। मैं इसको नोड फैक्टोरियल डॉट जेएस से देता हूँ। देखिए फैक्टोरियल ऑफ नंबर ऑफ 5 इज 120, जो कि मैंने यहाँ पर भी आपको शो किया था, 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 120। अगर मैं 4 फैक्टोरियल लूंगा तो इसका 24 आएगा। मैं यहाँ पर कुछ मॉडिफिकेशन करता हूँ, इसको सेव करता हूँ एंड आई विल रन इट अगेन। दिस टाइम आई विल ओमिट द एक्सटेंशन। See, without instruction, even if you run this node command, it works. The factorial of a number 4 is 24. अगर मैं इसको 6 लूंगा तो देखिए 5 फैक्टोरियल का 120 था। 6 फैक्टोरियल मतलब 6 into 5 फैक्टोरियल, 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1, it should be 720. It should be 720. So I'm running it again, and the factorial of 6 is 720. Similarly, if I do for 3, it's 6 आना चाहिए। फैक्टर ऑफ नंबर 3 इज 6। सो लेट मी शो यू यूजिंग अ डीबगर, और दैट आई विल जस्ट ज़ूम इट आउट इफ इट्स पॉसिबल। सो मैंने स्टार्ट डीबगिंग, लेट्स सी इफ दिस वर्क्स फाइन। नाउ दिस आर सम सेटिंग्स दैट यू हैव टू डू बिफोर डीबगिंग। आपको डीबगिंग करने की जरूरत नहीं है अगर आप सीख रहे हैं जावास्क्रिप्ट। आई जस्ट वांटेड टू शो हाउ दिस व्हाइल लूप इज वर्किंग, सो आई एम यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट ऑफ डीबगिंग। वॉच सेक्शन में आई हैव केप्ट वेरिएबल्स दैट आई वांट टू वॉच एज देयर वैल्यूज चेंजेस। नाउ आई विल स्टार्ट डीबगिंग। अच्छा, बट दैट लेट मी इंसर्ट अ ब्रेक पॉइंट हियर एट ब्रेक पॉइंट। Start debugging. See, as soon as the debugger starts, now देखिए यहाँ पर ये line, program का execution यहाँ से start हो रहा है। First let number equal to 5. यहाँ पर number अभी भी undefined है। मैंने step in किया, step in 2, the number becomes 5 after this line has executed. Now fact is 1 after this completed. अभी temporary number undefined है। मैं temporary number में इसको execute किया और 5 आया। अभी अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर value जो है 5 है। मैं यहाँ पर cursor रख रहा हूँ, यहाँ पर 5 है मेरा value। यहाँ पर 5 था, यहाँ पर 5 है, यहाँ पर 1 है fact, और अभी fact total 1 है। मैंने फिर से step into किया। अभी देखिए मेरा fact जो है यहाँ पर 5 हो गया। ठीक है, और टेम्पररी नंबर जो था अभी यहाँ पर ये घटने वाला है इस डिक्रीमेंट ऑपरेटर से। तो टेम्पररी नंबर प्राइम बिकम्स 4, फैक्ट इज 5, और मेरा ओरिजिनल नंबर जो है 5 वही है। लेकिन देखिए टेम्पररी नंबर घट गया है, इसी की वजह से मैंने आपको यहाँ पर ओरिजिनल नंबर दिखाने वाला था, दैट टू द फैक्टोरियल ऑफ ए नंबर डैश इज फैक्टोरियल। तो इसलिए मैंने टेम्पररी नंबर को असाइन किया ये नंबर वेरिएबल, और क्योंकि टेम्पररी नंबर यहाँ पर घटने वाला है हर एक लूप। अभी देखिए मेरा कंट्रोल सिर्फ व्हाइल लूप के अंदर है। मैं फिर से अंदर जाऊंगा, फैक्ट मेरा 20 को मॉडिफाई होता है एज आई शोड इन द पीपीटी। 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 1 वही चलने वाला है प्रोसेस। टेम्पररी नंबर घटा 3 को, फैक्ट मेरा 20 है, ओरिजिनल नंबर मेरा वहीं का वहीं रहेगा। फिर से मैं अंदर गया, फिर से 60 बन गया फैक्टोरियल। टेम्पररी नंबर 3 है, अभी 2 हो गया, फैक्टोरियल 60 है। ये लाइन रिपीट हुआ, जस्ट सी द 120 हो गया। टेम्पररी नंबर इज इक्वल टू 2। अभी टेम्पररी नंबर यहाँ पर 2 है, अभी 1 है सॉरी। यहाँ आया, मल्टीप्लाई हुआ, इट विल सेम 120, टेम्पररी नंबर वही 1 हो गया। अभी टेम्पररी नंबर 0 हो चुका है, अभी व्हाइल लूप। अभी जैसे 0 होगा ये कंट्रोल बाहर आ जाएगा। देखिए व्हाइल लूप से बाहर हम आ गए। अभी कंसोल ये है,
यहाँ पर नंबर 5 है, ओरिजिनल नंबर जो था फैक्टर जो है वो 120 है यहाँ पर. सो द आउटपुट कम्स एज फैक्टोरियल ऑफ नंबर 5 इज 120. सो दिस इज द वे आई हैड आई वांटेड टू शो यू हाउ दिस व्हाइल लूप इंटरनली वर्क्स. क्योंकि देखिए मेरा जो मोटिव था इस वीडियो का आपको दिखाना था कि फैक्टोरियल नंबर कैसे दिखाना है. व्हाइल लूप आपको आना चाहिए था, ये मैंने बताया था, प्रीरिक्विजिट था इस वीडियो का. लेकिन व्हाइल लूप कैसे फंक्शन कर रहा है, ये फैक्टोरियल कैसे निकल के आ रहा है, कैसे वैल्यू चेंज हो रहे हैं, अगर ये मैं आपको डीबगिंग के थ्रू ना बताता इस वीडियो में तो फिर क्या फायदा. क्योंकि आपको तो प्रोग्रामिंग थोड़ा बहुत आता होगा, जो भी सीख रहे हैं जावास्क्रिप्ट और जो एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख रहे हैं. तो मैंने डीबगर के जरिए से ही आपको दिखाने का ट्राई किया कि कैसे ये वैल्यू अपग्रेड हो रहे हैं, कैसे डाउन हो रहा है, कैसे अपडेट हो रहा है, कैसे डिक्रीमेंट कर रहा है, कैसे इंक्रीमेंट कर रहा है, कैसे वैल्यू मॉडिफाई हो रहा है. सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो. आई साइन ऑफ फ्रॉम यू. एंड ये मेरा थर्ड वीडियो है, लेकिन काफ़ी टाइम के बाद मैं यूट्यूब फिर से कैजुअली स्टार्ट कर रहा हूँ. मैंने पहले से शीश आपका 2 वीडियोज़ बनाया था, कुछ व्यूज़ आए थे, मैंने रीस्टार्ट किया इस प्रोसेस को. और अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा, देखिए मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है, कह सकते हैं कि ये तो सर काइंड ऑफ फर्स्ट अटेम्प्ट. तो अगर आपको मेरा वीडियो ये अच्छा लगा, मेरा मतलब जो कमिटमेंट है, जो मतलब थोड़ा सा अगर आपको अच्छा लगा एज अ फर्स्ट टाइम, एज अ न्यू बी, एज अ बिगिनर, तो प्लीज़ दोनों टाइप का क्रिटिसिज्म दीजिएगा, पॉजिटिव नेगेटिव क्रिटिसिज्म, दोनों मुझे हेल्प करेगा टू ग्रो एज अ यूट्यूबर. और अगर आपको अच्छा लगा तो थोड़ा सा मतलब ये बताएगा कि क्या मैं इसको कंटिन्यू करूँ या ना करूँ, या आगे आपको ये हेल्पफुल होगा कि नहीं होगा. आई ट्राई टू मेक दोज वीडियोज जब मैं फ्री रहूंगा, एंड आई ट्राई टू हेल्प यू एज मच एज आई कैन. सो जस्ट लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन एंड दैट्स ऑल. सो साइनिंग यू ऑफ, बाय, थैंक यू, हैव अ गुड डे, स्टे सेफ एंड स्टे सेफ फ्रॉम कोविड.